मोहब्बत को लोग जब खुदा मानते हैं तो प्यार करने वालों को क्यों बुरा मानते हैं? जब जमाना ही पत्थर दिल है तो पत्थरों से लोग दुआ क्यों मांगते हैं? जो खून बहाया उसका गम नहीं, और जो पाया वो किसी से कम नहीं। होठों की बात आंसू कहते हैं, चुप रहते हैं फिर भी बहते हैं। इन आंसुओं की कीमत तो देखिए, ये उनके लिए बहते हैं जो दिल में रहते हैं। साहब, मैं इसको मारते मारते थक गया हूं, लेकिन इसके सर से मोहब्बत का भूत उतर नहीं रहा है।